अमरावती की बात की गई, उनको हजारों करोड़ रुपए का फंड दिया गया, लेकिन महाराष्ट्र में भी अमरावती आती है, उसका जिक्र न किया गया। चा उन्हात शिजला, निढळाच्या घामाने भिजला, देश गौरवासाठी झिजला, दिल्लीचे ही तख्त राखितो महाराष्ट्र माझा। कि सांगली तो दूर, लगभग 1.5 घंटे के भाषण में एक बार भी मेरे राज्य महाराष्ट्र का नाम नहीं लिया गया। असम और बिहार के नदियों में आने वाली बाढ़ की बात की गई, लेकिन महाराष्ट्र में भी बाढ़ आते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में बाढ़ और उससे होने वाली जान और माल के नुकसान की हानि की बात अर्थ मंत्री जी ने नहीं कर रहे हैं।